वेलकम टू माय चैनल दवाई वाली। मैं हूं एमन आलमीन और आज हम बात करने वाले हैं कफ और कफ सिरप के बारे में। बहुत बार ऐसा होता है कि आप कफ सिरप तो लेते हो लेकिन वो आप पर असर नहीं करती। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कफ सिरप और उसके कफ के प्रकार के बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से मैं पहले ये बोलना चाहूंगी कि वीडियो को आखिरी तक देखिएगा और पूरी संपूर्ण जानकारी लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। कफ जो है वो 5 प्रकार के होते हैं: ड्राई कफ, वूफिंग कफ, वेट कफ, फ्लेगमाई कफ, बर्निंग कफ एक्सेट्रा। जो ये ड्राई कफ होता है इसमें कफ सप्रेसेंट और एंटी टिश्यू एजेंट दिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल डेक्स्ट्रोर, मेथॉर्फेन, ये जो है दिया जाता है ड्राई कफ के केस में। और इसके साइड इफेक्ट्स कुछ इस प्रकार हो सकते हैं कि आपको जो है स्लीपलेसनेस हो सकती है, नींद नहीं आएगी, आपको एब्डोमिनल पेन देखने को मिल सकता है, एब्डोमेन अपसेट देखने को मिल सकता है, यानी यही कि आपका पेट जो है कुछ खराब सा आपको मालूम होगा। अगर हम बात करते हैं वेट कफ के बारे में तो उसमें म्यूकोलाइटिक एजेंट, कफ सप्रेसेंट और ब्रोंक्योलाइटिक एजेंट दिए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल ग्रिनलिंगटस सिरप या कॉफमैक सिरप, ये 2 सिरप दिए जाते हैं। और बेसिकली जो ये साइड इफेक्ट्स इसके इस प्रकार हैं कि इसमें हार्ट पाल्पिटेशन या आपको बहुत ज़्यादा बेचैनी सी फील हो सकती है, हेडेक आपको देखने को मिल सकता है। और जैसे ही आप इस सिरप को लेना बंद कर देते हैं तो ये जो आपको साइड इफेक्ट देखने को मिल रहे थे वो भी खत्म हो जाते हैं। अगर हम बात करते हैं इसके डोसेज की तो 3 से 5 दिन इसे लेना होता है, ड्राई कफ के सिरप को और वेट कफ के सिरप को। एंड आपको जो है 3 से 5 ml इसे हर रोज लेना होता है। खाने के बाद भी आप इसे ले सकते हैं और खाने से पहले कभी कभी आप इसे ले सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं ड्राई कफ और वेट कफ के बारे में। जो ड्राई कफ होता है ये सूखा होता है, इसमें आपको कोई भी चिपचिपा पदार्थ मुंह से निकलते हुए या गले में खराश टाइप का महसूस नहीं होता। इसमें एक्चुअली लंग इन्फ्लेमेशन हो जाता है और ये बेसिकली उन लोगों में देखने को मिलता है जो ज्यादा स्मोकिंग करते हैं। वेट कफ में आपको चेस्ट कफ देखने को मिलता है, इसमें आपको गले से या जबान में आप देख सकते हो आपको बहुत ज्यादा चिपचिपा सा पदार्थ देखने को मिलेगा। तो ये तो थी मेरी आज की वीडियो कफ और कफ सिरप के बारे में। अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच।